आज हम बनाएंगे ओट्स चीला, जिसे बनाने के लिए एक बाउल में 2 कप ओट्स ऐड करेंगे। साथ ही पानी ऐड करके इसे बढ़िया से मिक्स करके सोक होने देंगे। 10 मिनट के लिए इसे सोक कर लेंगे। 10 मिनट के बाद इसे एक बार मिक्स कर लेंगे। साथ ही इसमें बारीक कटी शिमला मिर्च, टमाटर, प्याज, हरी मिर्च ऐड करके इसे बढ़िया से मिक्स कर लेंगे। मिक्स करने के साथ इसके अंदर 1 कप बेसन है वो ऐड करेंगे। बेसन के साथ ही इसमें हल्दी पाउडर, धनिया पाउडर, लाल मिर्च पाउडर के साथ नमक ऐड करके इसे बढ़िया से मिक्स कर लेंगे। इसे बिना पानी डाले बढ़िया से मिक्स कर लेंगे। साथ ही तवे को गर्म करके इसे बढ़िया से ग्रीस कर लेंगे। ग्रीस करने के बाद जो हमने ओट्स का बैटर बनाया था उसे इस तरह से हल्के हाथ से फैला लेंगे। ऊपर से घी ऐड करके इसे दोनों साइड से बढ़िया से सेक लेंगे। जब तक ये ऊपर से हल्का क्रिस्पी ना हो जाए तब तक इसे सेक लेंगे। इसे गर्मा गर्म आप दही या फिर चटनी के साथ सर्व कीजिए। खाने में बहुत ही टेस्टी और हेल्दी रेसिपी है, तो एक बार जरूर बनाएं।